अस्सलाम वालेकुम। 5 फाली मरे ने वजह ट्रैक्टर फंस गए और ट्रैक्टर भी असर वाया थे तले लहरे पाते उतला टोटे मरीज गए तलवे लहरे पाते पीछे हाल फंस गए निकलता ना और ट्रैक्टर भी आ गए अल्लाह खैर करे निकल दुआ करे। लग जाता क्या पत्ता है भरा रहा है पिछो गड्डी नहीं निकती 2 साल आए थी गड्डी नहीं निकती और अगो वेंदा पे अल्लाह खैर करे देखते हैं क्या बढ़ता है। ड्राइवर अपना मुँह लुकाई बैठे शर्म को लो मैं बोला गलती करे थे निकल गए। ये 5 फाली मरे ना बदे बड़ी बदे पहले यो काम करना बता इधे मारे सी ते वाला ये छेक के बहुत ज्यादा ये लहावन पे पीछे हाल फंस गए। हां चल के रहा होता है तो का बिलाला पड़ रहा है भाई जान ले तो जाना बोले हम तो सामने आपको यही टाइम बड़ा मामा जिंदा है बताया अतरा भाई टमाटर मोल ना की नहीं अपने खाए पर जल्दी से मंदिर हमारा अच्छा करने वाला कट जाता है।